तो हे गाइस, आज बात करते हैं हम पीनट बटर के बारे में। मेरे को ये दिख गया था डब्बा पीनट बटर का, तो मैंने सोचा बताता हूँ। ख़ास तौर से इफ़ यू आर ऑन अ फैट लॉस और वेट लॉस जर्नी, तो मैंने भी कुछ गलतियाँ करी है। जब मैं फ़ैट लॉस जर्नी में था, मेरे को लगा था ये कितना हेल्दी होता है, मज़ा आएगा, ब्रेड में लगा के खाओ और बहुत सही रहेगा, बट नहीं। प्लीज़ अवॉइड दीज थिंग्स। ये काफ़ी कैलोरी डेंस फूड होता है। इसकी एक सर्विंग 35 ग्राम करीब 40 ग्राम की होती है, जिसमें आपको 200 प्लस कैलोरीज मिलती हैं। तो आप एक बार बैठोगे तो 200-300 कैलोरीज तो आराम से ही कंज्यूम करोगे। आप सोच रहे होगे आप हेल्दी खा रहे हो, वेट कम होगा, बट नहीं, 2-4 हफ्ते बाद बढ़ ही जाएगा वेट। सो प्लीज़ स्टिक टू बेसिक्स। कार्ब्स कम खाओ, प्रोटीन इंटेक बढ़ा दो घर के खाने से ही। ये सब अवॉइड करो, ये हिंड्रेंस ही होगा आपकी जर्नी में। और दूसरा, कोई अगर वेट गेन करना चाहता है तो मार्केट में जो गेनर्स आते हैं ना, उसे अवॉइड करो। उसमें माल्टोडेक्स्ट्रिन वगैरह होते हैं जो कि ख़राब ही होता है, बहुत बेकार है। तो प्लीज़ अवॉइड दीज थिंग्स इफ़ यू आर इन अ फैट लॉस और इन अ वेट गेन जर्नी, so it would help you out. So that's it for today. See you on the next one.